नमस्कार किसान भाइयों, देसी मुर्गी पालन में आज हम राहुल जी के शेड पर हैं। राहुल जी का शेड महाराष्ट्र में पूना सिटी के नज़दीक इनका शेड है और इनका टोटल शेड का डायमेंशन देखा जाए तो लंबाई इसकी 250 फुट है और चौड़ाई 30 फुट इन्होंने रखी है। तो तकरीबन 7000 स्क्वायर फीट का ये शेड है और इन्होंने हमारे साथ चर्चा करके देसी पोल्ट्री फार्मिंग शुरू करने का तय किया और उसके बाद इन्होंने पहला बैच जो है इस शेड में 2000 का बैच डाला है और इन्होंने यह सोच रखी है कि मैं 7000 स्क्वायर फीट के शेड में 2000 के 3 बैच डालूँगा। अभी इनके पास हम देख सकते हैं कि एक बैच 2000 बर्ड्स का रेडी है और दूसरा एक छोटा बैच इन्होंने डाला है जो भी 30 दिन का हो चुका है। अभी जो बर्ड्स हम देख रहे यह देसी जो है इनका वेट तकरीबन 1 किलो तक आ चुका है और टोटल कॉस्टिंग देखी जाए तो चूज़ों का प्राइस 20 रुपये और उसके बाद इनको तकरीबन 3 किलो तक का फीड लग चुका है। तो अब तक का टोटल खर्च देखा जाए तो यह तकरीबन 120 रुपये तक का खर्च इनका यह पहली बैच जो है इसके ऊपर पर बर्ड के हिसाब से हो चुका है। ये इनका पहला ही बैच है। उस हिसाब से अगर देखा जाए तो पूरे फार्म के अंदर की सिस्टम भी आप देख सकते हैं कि फीडर होगा या ड्रिंकिंग जो ऑटोमेटिक ड्रिंकर इन्होंने लगाए हुए हैं। तो यह बातें फार्म में बहुत ही ज़रूरी है। इसी वजह से हम देख सकते हैं कि बर्ड की क्वालिटी जो है वो बहुत ही अच्छी हमें दिख रही है। खास करके बर्ड का कलर जो है और वेट गेन, ये दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। उसी तरह मॉर्टेलिटी परसेंटेज अगर देखा जाए ये भी इनका तकरीबन 5% से ज़्यादा क्रॉस नहीं हो चुका है। बहुत ही कम मॉर्टेलिटी इनके फार्म में पाई गई है। 2.5 महीने पहले जब इन्होंने बैच लाया था, फर्स्ट डे से ही इन्होंने सब केयर लेना शुरू कर दिया था, जिसमें खास करके ब्रूडिंग की व्यवस्था रहती है। उसके बाद इनिशियल मेडिसिन रहते हैं, मेन इम्पॉर्टेंट वैक्सीनेशन रहता है, डीविकिंग, ये सभी बातें इन्होंने हमसे कंसल्टेशन करके पूछ के सभी प्रॉपरली ये सभी बातें की थी। इसलिए मॉर्टेलिटी परसेंटेज काफ़ी कम हमें पहली बैच में देखने मिला है, क्योंकि बहुत बार हम देखते हैं कि नई शुरुआत जब रहती है तो मॉर्टेलिटी के इशू बहुत बार आते हैं। और मैनेजमेंट अगर हम पहली बैच में भी अगर तगड़ा मैनेजमेंट करते हैं तो बहुत अच्छे रिज़ल्ट हमें देखने मिलते हैं, जो कि राहुल जी के फार्म पे हमें देखने मिल रहे हैं। अभी आगे चल के सवाल आता है कि इतनी सारी बैच इनकी रेडी है, अभी ये सेल के लिए भी तैयार हो चुकी है। अभी ये रिटेल में, क्योंकि पूना सिटी नज़दीक है तो रिटेल में इनका अच्छा रेट इनको मिल रहा है। रिटेल में अभी पर बर्ड 1 kg का है वो 250 में सेल आउट कर रहे हैं और अभी होलसेल के रेट भी काफ़ी अच्छे हैं। तो 130-140 होलसेल का रेट मिलने के चांसेस है, लेकिन अभी हमने इनको बोल रखा है कि होलसेल का अच्छा रेट 150 तक मिलता है तो ये सेल आउट करे। या रिटेल में हम देख रहे हैं कि टाइम थोड़ा लगता है, फीड के ऊपर हमारा खर्च होता है, लेकिन दोनों का तालमेल अगर हम अच्छा रखते हैं तो काफ़ी अच्छा मुनाफा इस टाइप के जो बर्ड, इतने अच्छे क्वालिटी के बर्ड है तो रिटेल में सेल करने से मिलता है। और ये बर्ड हमें पता है कि अभी आगे चल के अगस्त महीने के बाद हमें अच्छा अंडा उत्पादन अगर हम इस बर्ड से लेंगे तो अंडे के भी रेट अच्छे रहते हैं। तो हमने इनको सलाह दी है कि इनमें जो अच्छी फीमेल बर्ड्स है वो बाजू निकाले और उनको एक पर्पस के लिए रखें। तो इस तरह से पूरा बैच जो है इसका मार्केटिंग का भी हिसाब इन्होंने लगा रखा है। तो इस तरह से यह बैच पहली बैच होने के बावजूद भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस राहुल जी ने हमारे साथ शेयर किया है। और हम हर बार जो बताते हैं कि इनिशियल शुरुआत जो है वो छोटे पैमाने पे होनी ज़रूरी है, जैसे कि इन्होंने की है। इनके पास भले ही शेड 7000 स्क्वायर फीट का था तो इन्होंने 5-6 हज़ार का बैच न डालते हुए 2000 का बैच डाला और उसके 1 महीने बाद और उन्होंने दूसरा 2000 का बैच डाला। तो इस तरह से हम 2-3 बैच डालते हैं तो एक आधे बैच में हमें रेट नहीं मिलता है तो दूसरे बैच में अच्छे प्रॉफिट होने के चांसेस रहते हैं। लेकिन पिछले साल भर से अगर हम देख रहे हैं कि देसी मुर्गी पालन में बहुत अच्छे रेट्स जो है वो मिल रहे हैं। अभी पोल्ट्री फार्मिंग में इतनी दिक्कतें आने के बावजूद भी देसी मुर्गियों का रेट हम देखेंगे तो वह कांस्टेंट है, स्टेबल है। तो इस बात का फ़ायदा मुझे लगता है किसानों ने उठाना बहुत ही ज़रूरी है। राहुल जी के डिटेल्स हम आपको डिस्क्रिप्शन में देंगे। बाकी चीज़ों के लिए आप उनके साथ डिस्कशन बिल्कुल कर सकते हैं। उनका नंबर भी हम नीचे डिस्क्रिप्शन में देंगे। तो बाकी जो किसान भाई नया मुर्गी पालन शुरू करना चाहते हैं तो वो भी इनके साथ इनकी सलाह ले सकते हैं। तो मुझे लगता है कि हम हर वीडियो में बता रहे हैं कि हर किसान जो है हमारे देश का वह देसी मुर्गी पालन शुरू करे
ताकि उसको खेती के साथ, कृषि के साथ अच्छा बेनिफिट मिले, अच्छा प्रॉफिट मिले। तो इस तरह के देसी मुर्गी पालन के वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। आप लोग आपके सजेशन जो है हमें मैसेज करके दे सकते हैं, और आप जो जानकारी चाहिए वो भी पूछ सकते हैं। मैक्सिमम वीडियो में हमने वैक्सीनेशन हो, मैनेजमेंट हो, फीडिंग हो, घर पे फीड बनाना हो, मेडिकेशन हो, ब्रूडिंग हो, यह सभी टॉपिक हमने हमारे चैनल पे ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो आप बाकी वीडियो भी देखिए ताकि आपको देसी मुर्गी पालन शुरू करने में कोई दिक्कत ना आए। तो आज के लिए मुझे लगता है राहुल जी को हम बधाई देते हैं और अपेक्षा करते हैं कि उनको इस देसी मुर्गी पालन से अच्छा रेट मिले और उन्हें अच्छा प्रॉफिट हो। धन्यवाद।